अक्सर कई लोगों को संभोग करने का मन नहीं करता या फिर वह लोग बहुत जल्दी संभोग कर लेते हैं। ऐसे में उन्हें संभोग करने का कोई आनंद नहीं है। साइकोलॉजी के अनुसार संबंध बनाते समय महिलाओं की गेंदें और गुफा के अलावा नाक का भीतरी भाग भी फूल जाता है। साइकोलॉजी के अनुसार अगर आप अपनी पत्नी या गर्लफ्रेंड की योनि चाटते हैं या फिर स्त्री पुरुष के लिंग हो चाटे तो ऐसा करने से संभोग और भी रोमांचक हो जाता है। साइकोलॉजी के अनुसार जो लोग अपने रिलेशनशिप में ज्यादा रोमांटिक होते हैं वह एक दूसरे को अच्छे से समझ पाते हैं। साइकोलॉजी के अनुसार जो पुरुष संभोग क्रिया को बहुत तेजी और देर तक करता है, स्त्रियां उनसे बहुत लगाव रखती है। लेकिन जो पुरुष संभोग क्रिया में कुछ ही देर में वीर्य पतन कर देता है, स्त्रियां उनका निंदा करती है। इसीलिए स्त्री अगर पुरुष को कुछ ज्यादा ही प्यार कर रही है तो उसे समझ जाना चाहिए कि स्त्री को संभोग क्रिया का पूरा आनंद मिल रहा है। साइकोलॉजी के अनुसार जब भी किसी महिला की योनि को जीभ से चाटा जाता है तब उस महिला को अत्यंत सुख मिलता है और ऐसा करने से महिला का तनाव भी दूर होता है और महिला को बड़े ही सुखद आनंद की प्राप्ति होती है। साइकोलॉजी के अनुसार जिस तरह एक औरत पुरुष के लिंग को मुंह में लेकर चाट सकती है, उसी तरह एक पुरुष औरत की योनि को मुंह से चाट सकता है। मनोविज्ञान कहता है एक औरत को सेक्स के दौरान शायद उतनी खुशी ना मिलती हो, उससे कई गुना ज्यादा खुशी मर्द के मुंह से योनि चटवाने से मिलती है। एक रिसर्च बताता है कि कुछ लोगों को तनाव और चिंता की वजह से रात को ठीक से नींद नहीं आ पाती, जिसके कारण वह काफी परेशान रहते हैं। साइकोलॉजी के अनुसार जो महिलाएं शारीरिक रूप से स्वस्थ नहीं होती हैं, मतलब जो महिलाएं कमजोर और पतली होती हैं, तो वह महिलाएं अपने पति को संबंध बनाने के दौरान संतुष्ट नहीं कर पाती हैं। किसी से हद से ज्यादा उम्मीद लगाओगे तो एक दिन उम्मीद के साथ तुम भी टूट जाओगे। एक रिसर्च के अनुसार केवल 25% लव मैरिज हैं और 75% केस में तलाक हो जाते हैं। जिनके पास मोहब्बत के अलावा देने को कुछ ना हो, उन्हें जिंदगी भर दर्द के अलावा कुछ नहीं मिलता। साइकोलॉजी के अनुसार यदि आप संभोग के दौरान योनि चाटने, लिंग चूसने की प्रक्रिया एक दूसरे के साथ करते हैं तो इसे चिंता व तनाव दूर करने में काफी ज्यादा फायदा मिल सकता है। अपनों को हमेशा अपने होने का एहसास दिलाओ, वरना वक्त आपके अपनों को आपके बिना जीना सिखा देगा। साइकोलॉजी के अनुसार वह महिला जो साड़ी पहनती हैं, लेकिन साड़ी को नाभि से नीचे बांधती हैं, तो उसकी सुंदरता में 4 चांद लग जाते हैं। साइकोलॉजी के अनुसार अकेलेपन की फीलिंग तब नहीं आती जब हम अकेले होते हैं, बल्कि तब आती है जब कोई हमारी केयर नहीं करता। अगर यह सच है कि हर लड़की पैसों पर नहीं मरती, तो यह भी सच है कि हर लड़का जिस्म पर नहीं मरता। साइकोलॉजी के अनुसार अगर कोई महिला या पुरुष आपको कॉपी करने लगता है तो इस बात के काफी ज्यादा चांस है कि वह आपको पसंद करते हैं। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि महिला यदि गर्भावस्था में शराब पीती है तो उसके बच्चे को कई तरह के रोग हो सकते हैं। साइकोलॉजी के अनुसार जो पुरुष अपने जीवन में नशे को ज्यादा महत्व देते हैं तो उनकी पत्नियां उन पुरुषों से कभी खुश नहीं रहती, क्योंकि वह पुरुष अपनी पत्नी को कभी संतुष्ट नहीं कर पाता। साइकोलॉजी के अनुसार यदि आप चिंता करोगे तो भटक जाओगे और चिंतन करोगे तो भटके हुए मन को भी रास्ता दिखाओगे। साइकोलॉजी के अनुसार अपनी व्यक्तिगत पसंद के लिए कभी भी किसी अन्य व्यक्ति को दोष नहीं दे। साइकोलॉजी के अनुसार काली और लाल साड़ी पहनी हुई महिला हजारों महिलाओं के बीच में भी पुरुषों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित कर सकती हैं। फर्क तो उन्हें पड़ता है जिनके पास एक हो
उन्हें क्या फर्क पड़ेगा जिनके पास हजारों हो। साइकोलॉजी के अनुसार महिलाएं पुरुषों के मुकाबले लगभग दोगुनी पलकें झपकाती हैं। साइकोलॉजी के अनुसार महिलाओं के स्तन दबाने पर जो ऑक्सीटोसिन रिलीज होता है और वही सेम गले लगाने पर भी रिलीज होता है। साइकोलॉजी के अनुसार कुंवारी लड़कियां पहली बार संबंध बनाते समय बहुत ज्यादा आवाज निकालती हैं। साइकोलॉजी के अनुसार बिना शादीशुदा वाले लोगों की तुलना में शादीशुदा लोगों के हस्तमैथुन करने की संभावना अधिक होती है। साइकोलॉजी कहती है, संभोग के दौरान स्त्री की योनि से आवाज आने लगे तो समझ जाना स्त्री तृप्त हो गई है।